Class 8. Today we are starting with your English class, the main course book, that is Oxford New Pathways, an interactive course in English. So the first lesson which you have to study is human bonds. The starter says, who is the most important person in your life? Perhaps you will say my mother. And who influences you the most? Kaun aapko jo hai sabse zyada prabhavit karta hai? Reflect on your relationship with that person and fill the table below. Reflect माने सोचिए आप अपनी इस जो relationship के बारे में वो जो आपकी उस व्यक्ति के साथ है कोई भी हो सकता है वो और उसकी ये table भरिए. What do I value most about this relationship? इस relationship में मुझे सबसे ज़्यादा important क्या लगता है? What are the things that cause or can cause unpleasantness in the this relationship? कौन सी ऐसी बातें हैं या reasons हैं जो कि आपके इस रिलेशनशिप में कोई कड़वाहट पैदा कर सकती हैं, कुछ आपको शिकायतें पैदा कर सकती हैं. What is the one thing that I could do to improve this relationship? और ऐसी कौन सी एक बात है जो मैं करूं जिससे मेरी ये रिलेशनशिप इम्प्रूव हो जाए. तो ये स्टोरी है, इट इज़ रिटन बाय मुंशी प्रेमचंद, वन ऑफ द बेस्ट ऑथर्स इन इंडिया. ही वॉज नोन एज उपन्यास सम्राट एंड हिज राइटिंग्स are timeless and he mostly has written in Urdu and in Hindi, initially in Urdu and then later on he started writing in Hindi, and this book has been, this story has been translated from one of his short stories written in Hindi, Bade Bhai Sahab, so it has been translated. So let us read this very very humorous as well as a story which tells us about the relationship between an elder brother and a younger brother. Usually it is seen that the younger brother is always smarter than the elder brother somehow, but the elder brother is more responsible because he has to face life before the younger one and he has to burden the responsibilities of being an elder brother, especially in case where the parents are not living with them. So and the younger one is usually smarter and more brighter than the elder one. So but the experience of the elder brother will remain more than the younger one. So the younger one should always respect the elder one. He might become a big doctor, engineer or whatever, he might do better in life than the elder one, but he should always respect his parents as well as his elder siblings. So let us read. So here is a story about the relationship between two brothers. My big brother was 5 years older than me. 5 saal bade the inse, unki biography type ki hai, but only 3 years ahead of me at school. Lekin school mein sirf 3 saal unse senior the. He had begun school at the same age as I had. उसी उम्र में उन्होंने स्कूल में जाना शुरू किया था जिसमें मैंने किया. But he did not like to be in undue haste in such an important matter as education. लेकिन जो इतना important मामला होता है पढ़ाई लिखाई का, उसमें उनको unnecessary hurry, बिना बात के जल्दबाजी करने का पसंद नहीं था उनको ये. He wanted to lay a very solid foundation so that a magnificent structure could be raised upon it. वो चाहते थे एक बहुत ही जो है सॉलिड नींव पड़ जाए जिसपे एक बड़ा ही शानदार, मैग्निफिसेंट मीन शानदार स्ट्रक्चर बनाया जा सके. तो यहाँ उनका मतलब किसी बिल्डिंग से नहीं है, यहाँ उनका मतलब है पढ़ाई लिखाई से, जिसके ऊपर एक बहुत ही शानदार कैरियर जो है वो बनाया जा सके. सो ही स्पेंट 2 ईयर्स वेयर ओनली वन वॉज नीडेड. तो जहाँ एक की ज़रूरत थी तो वहाँ वो 2 साल लगाते थे एक ही क्लास में, एंड समटाइम्स इवन 3, कई बार 3 साल लगा लेते थे. How can one raise a strong building with a weak foundation? तो एक बहुत strong building कैसे बनाई जा सकती है अगर नींव भी कमज़ोर हुई तो. So this is something which is said humorously. I was 9 and he was 14. ये 9 साल के थे और वो 14 के थे, यानी 5 साल का difference था. When he was in class 9, I was in class 5. जब वो 9 में थे तो ये author जो थे वो 5 में थे. It was his birthright to admonish me. ये तो उनका जन्म सिद्ध अधिकार था एडमोनिशमेंट ना, कि वो मुझे स्कोल्ड करें, डांटें.
एंड आई वॉज एक्सपेक्टेड टू एक्सेप्ट हिज कमांड्स एज द लॉ, और मुझसे उम्मीद की जाती थी कि मैं उनकी आज्ञा को कानून मान के स्वीकार करूँ, मतलब उनकी आज्ञा को तोड़ा नहीं जा सकता और उस पर क्वेश्चन नहीं किया जा सकते हैं, जो है सो है, वही करो जो हम कह रहे हैं। माई एल्डर ब्रदर वॉज स्टूडियस बाई नेचर, बहुत ही पढ़ाकू थे, ऑलवेज ग्लूड टू हिज बुक्स, ग्लूड माने चिपके रहना, हमेशा अपनी किताबों में चिपके रहते थे। आई नेवर फेल्ट एट होम विद बुक्स, और मैं कभी भी किताबों के साथ कम्फर्टेबल नहीं फील करता था। फेल्ट एट होम मतलब कम्फर्टेबल, आ रहा मुझे कोई उसमें सुकून महसूस नहीं होता था। टू सिट विद अ बुक फॉर एन आवर वॉज लाइक क्लाइंबिंग अ माउंटेन, एक घंटा एक किताब के साथ बैठना तो मेरे लिए जैसे एक पहाड़ चढ़ने के समान था। तो एट द फर्स्ट अपॉर्चुनिटी आई वुड वॉक आउट ऑफ द हॉस्टल इन टू द ओपन ग्राउंड एंड टॉस पेबल्स इन टू द एयर और फ्लाई पेपर बटरफ्लाइज। तो पहली मुझे मौका मिलते ही मैं अपने हॉस्टल से बाहर चला जाता था खुले मैदान में, और वहाँ पर मैं कंकरों को उछालता था हवा में या फिर कागज़ की तितलियाँ बनाकर उड़ाता था। एंड आई फेल्ट हैप्पियर स्टिल इफ़ आई कुड फाइंड अ कंपेनियन, और मुझे कोई दोस्त मिल जाए तो मुझे और भी बहुत खुशी होती थी। सो वी वुड जंप अक्रॉस द वॉल्स और राइड अपॉन द गेट्स एंड स्विंग देम टू एंड फ्रो टू इन्जॉय अ मोटर राइड, और मैं हम क्या करते थे, हम अगर कोई साथ मिल जाए तो हम दीवारों के ऊपर कूदते थे, या फिर जो गेट्स होते हैं ना बच्चे उस पर झूला झूलते हैं तो उन पर झूला झूलते थे और उनको स्विंग करते थे झूले की तरह टू एंड फ्रो इधर से उधर, और इससे ऐसा लगता था जैसे हम मोटरसाइकिल पे चल रहे हो, मोटर राइड कर रहे हो। बट द मोमेंट आई रिटर्न टू द रूम आई वुड फ्रीज इन माई ट्रैक्स टू सी माई ब्रदर्स रेड फेस, जैसे ही जिस क्षण में कमरे में लौटता था तो मेरे तो टांगे ही एकदम जम जाती थी, अब जब मैं अपने भाई का गुस्से से लाल हुआ चेहरा देखता था। हिज फर्स्ट क्वेश्चन वुड बी वेयर हैव यू बीन, ऑलवेज द सेम क्वेश्चन इन द सेम टोन, कहाँ थे, हर बार एक ही सवाल एक ही अंदाज में। एंड माई आंसर वॉज साइलेंस, और मैं चुप रहता था। आई डोंट नो वाई आई कुडंट टेल हिम दैट आई जस्ट गॉन आउट टू प्ले, मुझे नहीं पता मैं क्यों नहीं बता पाता था कि मैं तो बाहर जरा सा खेलने गया था। माई साइलेंस प्रोक्लेम्ड दैट आई एक्सेप्टेड माई क्राइम, मेरा जो चुप्पी होती थी वो इस बात की घोषणा थी, उद्घोषणा थी कि मैं अपने अपराध को स्वीकार कर रहा हूँ। एंड माई ब्रदर वुड ग्रीट मी विद इंडिग्नेंट वर्ड्स, और जो मेरे भाई थे वो मुझे बहुत ही इंडिग्नेंट मीन्स होता है गुस्से वाले, शोइंग एंगर एंड सरप्राइज, तो इसमें जैसे जिसमें गुस्सा भी है और हैरानी भी है। इफ़ यू स्टडी लाइक दिस यू विल लर्न नथिंग, ऐसे पढ़ोगे तो कुछ नहीं आएगा। लर्निंग इंग्लिश इज नो चाइल्ड्स प्ले, इंग्लिश सीखना कोई बच्चों का खेल नहीं है। अदरवाइज एवरीबडी एंड हिज कज़न वुड बी रेगुलर एक्सपर्ट्स इन इंग्लिश, तो हर एक कोई और उसका मेरा चचेरा भाई तो इंग्लिश में एक्सपर्ट हो जाए। यू हैव टू स्ट्रेन योर आइज, तुम्हें अपनी आँखों पर जोर डालना पड़ता है, एंड ड्रेन योर ब्लड, और आँखों अपना खून जो है उसको दिमाग में लाना पड़ता है, सुखाना पड़ता है। ओनली देन कैन वन अटेन दिस नॉलेज, और तभी जो है किसी को यह ज्ञान प्राप्त होता है। इवन ग्रेट स्कॉलर्स कांट राइट करेक्ट इंग्लिश, बड़े बड़े जो विद्वान हैं वो भी सही इंग्लिश नहीं लिख पाते। एंड यू आर सच अ ब्लॉक हेड दैट यू डोंट लर्न फ्रॉम माई एग्जाम्पल, और तुम इतने मूर्ख हो, ब्लॉक हेड मीन्स मूर्ख, कि हो कि तुम मेरे उदाहरण से नहीं सीखते। सी हाउ हार्ड आई वर्क, देखो मैं कितनी मेहनत करता हूँ। हैव यू एवर सीन मी गोइंग आउट टू अटेंड एनी शोज एंड फेयर्स, तुमने कभी मुझे बाहर जाते देखा है कोई शो अटेंड करने या कोई मेला, फेयर्स माने मेला। इवन वेन आई एम स्टक इन ईच क्लास फॉर 2 to 3 years, और तब भी मैं हर एक क्लास में 2-3 साल जो है रहता हूँ, फेल हो जाता हूँ। यू विल फ्रिटर योर होल लाइफ अवे स्टडिंग इन वन क्लास, फ्रिटर मीन्स वेस्ट, तुम अपने सारी ज़िंदगी जो है वेस्ट कर दोगे एक ही क्लास में, ऐसा मुझे लगता है। वाई वेस्ट फादर्स हार्ड एंड मनी, अपने हमारे पिताजी का जो इतनी मेहनत से कमाया हुआ पैसा क्यों वेस्ट कर रहे हो। Listening to this tongue lashing, I would burst into tears. और इस तरह ये ज़ुबान से जो मुझे कोड़े मारे जाते थे उसको सुनकर तो मेरे आंसू निकल आते थे। My brother was an expert at the art of giving advice. मेरे भाई साहब तो नसीहत देने में बहुत ही एक्सपर्ट थे, एकदम निपुण थे। His pointed comments like aphoristic arrows would pierce my heart and demoralize
मी। और उनके जो इतने तीखे जो उनके ये कमेंट्स होते थे वो कैसे होते थे, एफोरिस्टिक। एफोरिस्टिक मीन्स यूज अ फ्यू वर्ड्स टू कन्वे मच इंफॉर्मेशन और मीनिंग, मतलब थोड़े शब्दों में बहुत ज़्यादा मुझे सिखा देते थे। और वो इस तरह के शब्द एक तीर की भांति पियर्स माने चुभो देते थे मेरे दिल को और डीमोरलाइज कर देते थे, मेरा पूरा उत्साह ख़त्म कर देते थे, मैं बहुत निराश हो जाता था। आई वुड सिंक इनटू होपलेसनेस एंड थिंक ऑफ गोइंग होम, मैं बिल्कुल सिंक माने डूब जाता था किसमें, निराशा में, और सोचता था घर चला जाऊँ। व्हाई शुड आई वेस्ट माई लाइफ डूइंग समथिंग दैट वॉज बियॉन्ड माई पास, क्यों मैं अपना जीवन इस तरह से बर्बाद करूँ जो उस काम के लिए जो कि मेरी शक्तियों से ऊपर है, जिसको मैं नहीं कर सकता। माई हेड वुड रील, मेरा सिर घूमने लगता था। बट आफ्टर अ फ्यू आवर्स आई वुड ओवरकम दिस स्टेट ऑफ डिस्पोंडेंसी, लेकिन कुछ घंटे बाद मैं, ये डिस्पोंडेंसी का मतलब होता है निराशा, ठीक है, लॉस ऑफ होप एंड करेज, जिसमें हिम्मत जवाब दे जाती है, तो वो कुछ देर बाद, कुछ घंटों के बाद मैं इस निराशा की स्थिति से उबर जाता था, ओवरकम कर जाता था। एंड प्लेस टू डिवोट माई सेल्फ टू स्टडीज़, और मैं इस बात की जो है कसम खा लेता था कि अब जो है मैं सिर्फ पढ़ाई में ही अपना अपने आप को डिवोट करूँगा, समर्पित करूँगा। इन नो टाइम आई वुड वर्क आउट अ टाइम टेबल, और थोड़ी से टाइम में ही मैं टाइम टेबल बना लेता था अपना। ये टाइम टेबल क्या है, देखिए, गेट अप एट 6 इन द मॉर्निंग, 6 बजे उठो, वॉश, नहा धो, हैव ब्रेकफास्ट, नाश्ता करो, सिट डाउन टू स्टडी, और पढ़ने बैठ जाओ। इंग्लिश फ्रॉम 6 to 8, 6 से 8 बजे तक इंग्लिश। मैथमेटिक्स फ्रॉम 8 to 9, 8 से 9 बजे मैथ्स। हिस्ट्री फ्रॉम 9 to 9:30, आधा घंटे के लिए 9 से 9:30 तक हिस्ट्री। देन फूड, और खाना खा के एंड टू स्कूल, स्कूल जाना है। रिटर्न फ्रॉम स्कूल एट 3:30, 3:30 बजे स्कूल से वापस। रिलैक्स फॉर हाफ एन आवर, आधा घंटा आराम करना है। ज्योग्राफी फ्रॉम 4 to 5, 4 से 5 ज्योग्राफी। ग्रामर फ्रॉम 5 to 6, 5 से 6 ग्रामर। अ हाफ आ स्टॉल इन फ्रंट ऑफ द हॉस्टल, हॉस्टल के सामने स्टॉल माने घूमना, आधा घंटा घूमना। देन ईट, खाना खाना। ट्रांसलेशन फ्रॉम 8 to 9, 8 to 9 ट्रांसलेशन करनी, वो भी बड़ा टफ होती थी। हिंदी फ्रॉम 9 to 10, हिंदी 9 से 10। मिसलेनियस सब्जेक्ट्स फ्रॉम 10 to 11, मिसलेनियस मीन मिले जुले जो बाकी के सब्जेक्ट्स होंगे। मिसलेनियस वर्ड देखिए, MISCELLANEOUS, मिसलेनियस, तो मिले जुले सब्जेक्ट्स जो बाकी सब्जेक्ट्स हो, 10 से 11। देन स्लीप, फिर सो जाए। मन टू बेक अ टाइम टेबल इज़ वन थिंग एंड टू पुट इट इन टू प्रैक्टिस इज अनदर। भाई टाइम टेबल बनाना आसान है लेकिन उसके ऊपर अमल करना बड़ा मुश्किल है। अनदर, सो द वायलेशन वुड बिगन ऑन द वेरी फर्स्ट डे, पहले दिन से ही उसका वायलेशन मीन्स टू द एक्ट ऑफ रिफ्यूजिंग टू ऑनर एन एग्रीमेंट, कोई बात जो आपने तय कर ली है उस पर कायम ना रहना, तो उसकी वायलेशन जो है उसका जो तोड़ देना उस टाइम टेबल को पहले दिन से शुरू हो जाता था। द ग्रीन फील्ड्स, द जेंटल ब्रीज, द रन एंड चेज इन फुटबॉल, द स्पीड एंड क्विकनेस इन वॉलीबॉल, ऑल दीज वुड ड्रैग मी आउट एंड आई वुड फॉरगेट एवरीथिंग। तो क्या होता था, हरी भरी हरे मैदान, बड़ी अच्छी बहती हुई हवा, और फुटबॉल में भागना, एक दूसरे का पीछा करना, और जो तेज़ी और जो उसमें फुर्ती दिखानी पड़ती है वॉलीबॉल में, तो ये चीज़ें जो थी वो तो मुझे घसीट के ले जाती थी और मैं सब कुछ भूल जाता था। एंड माई ब्रदर वुड गेट हिज अपॉर्चुनिटी टू एडमोनिश एंड सर्वनाइज, और मेरे भाई साहब को एक मौका मिल जाता था कि वो मुझे जो है डांटे और मेरे को नसीहत दें और मुझे कोई ना कोई प्रवचन दें। सर्मनाइज मीन्स डिलीवर अ सर्मन। इवन देन आई वॉज नॉट एबल टू गिव अ प्ले, और तब भी मैं खेल तो नहीं छोड़ सकता था। वही नेक्स्ट पैराग्राफ पे ये देखिए इलस्ट्रेशन में साहब, ये भाई छोटे भाई साहब जो हैं दीवारें फांद रहे हैं और ये हवा में जो है